नमस्कार दोस्तों स्मार्ट हेल्थ एजुकेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा आकर्ण धनुरासन। वैसे तो मैं हमेशा योगासन के बारे में बताता हूँ, प्राणायाम, और उसी तरह आज मैं आपको योगासन में बताता हूँ आकर्ण धनुरासन। आकर्ण धनुरासन कैसे करते हैं दोस्तों? आकर्ण धनुरासन में स्थिति एक धनुष के समान दिखाई देती है। योगाभ्यासी जिस समय ये आसन करता है उस समय उसकी स्थिति धनुष के समान, धनुष में तीर को खींचते समय जो आकृति बनती है वही आकृति इस योगाभ्यासी की बनती है। इसलिए इस आसन को आकर्ण धनुरासन कहते हैं। इसमें दो स्थिति है। आकर्ण धनुरासन में दो स्थितियाँ, जो पहली है वो थोड़ी सरल है लेकिन दूसरी कठिन है। इसमें दोस्तों आपको थोड़ा अभ्यास के बाद में ही यह आप पूरी तरह से कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि तो थोड़ा बहुत यह कठिन है। इस आसन से हमारे हाथ पैर और मेरुदंड और गर्दन, इस सभी स्नायुओं को अच्छा व्यायाम मिल जाता है और सभी जोड़ों को अच्छा व्यायाम मिल जाता है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों, कैसे करते हैं आकर्ण धनुरासन। आकर्ण धनुरासन करते समय सबसे पहले हमें पैर को इस प्रकार फैला कर बैठ जाना है, और फिर हमें क्या करना है कि हमारे बाएं पैर के अंगूठे को इस प्रकार पकड़ना है, और बाएं पैर के अंगूठे को दाहिने हाथ से पकड़ना है, और बाएं हाथ से दाहिने पैर के अंगूठे को इस प्रकार पकड़ना है। इस प्रकार पकड़ने के बाद में फिर हमें बाएं पैर को दाहिने हाथ से इस प्रकार खींचना है। जितना हो सके इस पर खींचते रहना है। यह समय धीरे धीरे हमें बढ़ाना है, जैसे कि मैं बताता हूं आपको। कुछ समय तक इसी स्थिति में रहना है, फिर हमें विपरीत स्थिति में आ जाना है। वापस पूर्व स्थिति में आने के बाद में विपरीत स्थिति में हमें यह आसन करना है। अब हमारे बाएं हाथ से दाहिने अंगूठे को पकड़ना है, और दाहिने हाथ से बाएं पैर के अंगूठे को पकड़ना है। इस प्रकार करने के बाद में फिर हमें धनुष की तरह खींचना है दाहिने पैर को। इसी स्थिति में हमें थोड़ी देर तक रहना है, धीरे धीरे यह समय बढ़ाना है। दोस्तों आकर्ण धनुरासन की दो स्थिति है, जिसमें पहली स्थिति मैंने अभी बताई थी। अब मैं बताता हूं आपको दूसरी स्थिति। दूसरी स्थिति में क्या आता है कि मेरे पैर को यहाँ पर गले के पास ऊपर रखना पड़ता है। इस प्रकार सबसे पहले हमें दाहिने पैर को बाएं पैर को पकड़ना है, और धीरे धीरे गर्दन के ऊपर इस प्रकार रखना है। अब हमारे बाएं हाथ को इस प्रकार अंगूठे को पकड़ना है दाहिने पैर के। कुछ समय तक इस स्थिति में रहने के बाद में फिर हमें बाएं पैर से करना है, दाहिने पैर से यह क्रिया फिर से करनी है। अब हमारे दाहिने पैर को पकड़कर वापस हमें गले के ऊपर रखना है। इस प्रकार दाहिने हाथ से बाएं पैर के अंगूठे को इस प्रकार पकड़ना है। कुछ समय तक इसी स्थिति में रहने के बाद में धीरे धीरे हमें यह समय बढ़ाना है। दोस्तों यह आसन करना थोड़ा कठिन है, और शुरू में यह आसन आप नहीं कर सकते हो। शुरू में बहुत ही परेशानी आती है, बहुत ही दर्द होता है। इसलिए इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको पश्चिमोत्तानासन में पूर्णता हासिल कर लेनी है। पश्चिमोत्तानासन मैंने आपको बताया था कि पैरों को लंबा करने के बाद में हमें सिर को यहाँ घुटनों को टच करना है, और हमारे दोनों हाथों को इस प्रकार लंबे करके पैरों को पकड़ लेना है। इसमें आप महारत हासिल करोगे, फिर बाद में आप आकर्ण धनुरासन की दोनों स्थितियां आराम से कर सकते हो। चलिए दोस्तों, आपको मैं भी इसके फायदे बता देता हूँ। आपने सीख ही लिया होगा आकर्ण धनुरासन कैसे करते हैं, लेकिन दोस्तों ऐसे वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा। आपको मेहनत करनी पड़ेगी दोस्तों, तभी आप यह आकर्ण धनुरासन सीख सकते हो। दोस्तों इसकी पहली स्थिति सरल है, लेकिन दूसरी स्थिति काफी कठिन है, और इसमें आपको काफी मेहनत करनी पड़ेगी। दोस्तों इसके फायदे बहुत हैं,
और आप सिर्फ आकर्ण धनुरासन एक बार करना सीख जाइए। एक बार करना सीख जाओगे फिर आप कभी नहीं भूलोगे दोस्तों। लेकिन आपको मेहनत हमेशा करनी पड़ेगी और नियमित रूप से करनी पड़ेगी, तभी आप यह सीख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अभी मैं आपको एक एक करके आपको इस आसन के लाभ बता देता हूँ। दोस्तों आकर्ण धनुरासन से हमारे हाथ और पैरों के हाथ पैर मेरुदंड गर्दन के जोड़ मजबूत बनते हैं और इनको अच्छा व्यायाम मिल जाता है और गले से संबंधित सारे रोग दूर हो जाते हैं, क्योंकि गले पर हमें पैर से दबाव पड़ता है दोस्तों। और इस आसन से क्या होता है, इस आसन से स्त्रियों में जो भी मासिक धर्म होता है उसकी अनियमितता इस आसन से दूर हो जाती है। अगर कोई भी स्त्री इस मासिक धर्म की अनियमितता से परेशान है तो वह अपने मासिक धर्म को नियमित करने के लिए यह आसन अपने उपयोग में ले सकते हैं। और खांसी, दमा, टीबी इन रोगों का लिए यह आसन रामबाण इलाज है। नियमित रूप से कोई भी व्यक्ति कुछ उपाय करने की, मैंने टीबी के लिए एक अलग से वीडियो बना रखा है, उसमें जो मैंने उपाय बताए हैं वो उपाय करे और उसके साथ साथ यह आसन करे तो उसको टीबी में बहुत ही फायदा मिलेगा और टीबी जड़ से खत्म हो जाएगी दोस्तों। और श्वास रोग, मैंने आपको बताया था, श्वास रोग, टीबी और यह खांसी ये जड़ से खत्म हो जाता है दोस्तों। यह आसन आपको नियमित करना चाहिए। अगर मेरे वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिली हो तो दोस्तों प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर जरूर करना दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।